आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि डेल का जो चार्जर खराब हो जाता है हम फ्लिपकार्ट से कैसे मंगवाएंगे। ये मैंने फ्लिपकार्ट से मंगवाया है, ये आप देख सकते हैं। और ये अभी अनबॉक्सिंग है, यहाँ पर डेट वेट सब कुछ डाला गया है। हम इसे ओपन करेंगे, ठीक है। इसे हम ओपन करेंगे। यहाँ पर वो कुछ रसीद का सब डाल के दे दिया है। आइए अब हम इसे ओपन करेंगे। ये कुछ नहीं है, मतलब ऊपर से रखा गया है कि कोई बाहरी आघात न लगने पाए, ठीक है। इसको हम साइड में रखते हैं। और तो ये रहा हमारा चार्जर। और डब्बे में देख सकते हैं और कुछ भी नहीं है इसमें, बस चार्जर दिया गया है। और वो भी चार्जर सिर्फ चार्जर ही है, इसका केबल अलग से आपको लगाना पड़ेगा। जो पुराना वाला चार्जर आपके पास है वो वाला लगाना पड़ेगा। ये देख सकते हैं आप, ये दिया गया है, ठीक है। डेल का है, ये मैंने फ्लिपकार्ट से मंगवाया था। इसे ओपन करके देखेंगे कितना लंबा इसका वायर है। क्वालिटी बहुत अच्छी है दोस्तों, क्वालिटी पूरा एकदम ओरिजिनल की तरह है। ओरिजिनल भी है, ये 1800 का है, ठीक है। इसमें वायर कुछ भी नहीं दिया, देखिए एकदम बॉक्स पूरा खाली है, ठीक है दोस्तों। आइए हम इसे लगा के देखते हैं।